केवल तेज दिमाग वाली ही बता पाएंगे। इस पंखे के कलर को ध्यान से देखिए, अब इस कूलर के कलर को ध्यान से देखिए, अब इस एसी का कलर ध्यान से देखिए। अगर आप इन्हें भूले तो गई आपकी मेमोरी काम से। अब बताइए पंखे का कलर क्या था? अगर आपने बी वाला देखा था तो लाइक करके बताएं। अब बताइए कूलर का कलर क्या था? अगर आपने भी डी वाला देखा था तो सब्सक्राइब करके बताएं। अब बताइए एसी का कलर क्या था? इसका जवाब कमेंट में बताएं। रोज अपने दिमाग को तेज करने के लिए फैक्ट वेद को सब्सक्राइब करें।